अस्सलामुअलैकुम ब्रांड न्यू वीडियो के साथ पबजी मोबाइल लाइट। आज है हमारे साथ पिंडी के नूब प्लेयर फॉल अफान अजान अफान। पिंडी के नूब प्लेयर हैं ये। चलो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं, गेम चेक करते हैं कि इनकी कितनी गेम है। कहते हैं सबके सब भाईजान इस वीडियो को देखने के बाद 20,000 लाइक्स होने चाहिए कि पिंडी का नूब प्लेयर खेल रहा है हमारे साथ। पिंडी का नूब प्लेयर खेल रहा है हमारे साथ। पिंडी का नूब प्लेयर पिंडी का नूब प्लेयर खेल रहा है तो लाइक्स तो बनते हैं भाई। 2 वर्सेस 2 खेले हैं। पबजी लाइट का नया सीज़न भी आ गया है। तो भाई साहब स्टेडियम में हम उतरेंगे। स्टेडियम में हम उतरेंगे और नो प्लेयर कह रहे हैं हम स्टेडियम में नहीं उतरेंगे। पिंडी के नूब प्लेयर हैं। अभी चेक कर लेंगे इनकी नूब गिरी कितनी नूब गिरी है भाई साहब। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, अफान उतर जा। और हम स्टेडियम के लिए रवां दवा हो गए और हम जा रहे हैं स्टेडियम में। देखते हैं हम चिकन डिनर कर सकते हैं कि नहीं पिंडी के नो प्लेयर के साथ। पिंडी का नो प्लेयर बहुत हैवी नो प्लेयर है। अभी तक तो स्टेडियम में कोई नहीं उतरा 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 उतरा। फान एक और है इधर। ओ भाई साहब इसका तो नेट ही चला गया था मेरे ख्याल से। चलो और कोई नहीं, मुफ्त का खेल ही दे गया। बॉट कहाँ से आ गया भाई। चलो वो बोर्ड अच्छी लूट ले आया। एमपी डाले थे ना नो। नहीं यूएमपी नहीं ठीक यूएमपी ठीक नहीं है ना मेरे लिए। मुझे दे दो। ये नीचे बॉक्स में पड़ी है, इस बॉक्स में, इस बॉक्स में पड़ी है, उठा ले। S12 के मिले तो मार करें। बैग ही नहीं है। की बुलेट्स लाए थे कि बस स्टेडियम में इतने बंदे आए थे। और क्या खड़ा थे। बैग नहीं है, बैग नहीं है। मेरे पास एक कुत्ते नहीं। इतना बैग होता इतनी लूट पड़ी है इधर। दूसरे वाले में चले जाओ, वहाँ पर मिल जाते हैं। 1 2 का तो मिल जाता, 3 का तो कोई पता। उस तरफ लूट लेते ना। भाई साहब बैग ही कहीं नहीं पड़ा हुआ।
नीचे तो बैग में लपटा दूंगा। मैंने इधर ही लेवल 2 ओ दोनों कितने किट मिल जाते हैं अभी मुझे दे देना। ओ आखिरकार हमें बैग मिल गया। मैंने सारे किट उठाए, एक किट भी नहीं छोड़ना। तो मुझे ही एक किट दे दे। ओ बस तूने बैग दिए हमें? बस अब बैग मेरे पास नहीं है ना। दंजू वहाँ पर भी एक स्टेडियम में भी था और चलो 5 किट तो हो गए। 2x भी पड़ा हुआ था ना ऊपर। मेरे पास कसम से 2x नहीं है। गोलियां पड़ी थी 5 की इतनी सारी। तूने उठाया नहीं है कुछ भी? इतनी गोलियां यहाँ नहीं, आगे है बहुत। ओजान उठा ली है। जान ने सारी लूट कर ली है। नहीं नीचे लूटे ही नहीं है। वो देखो ना, आगे बॉट्स हैं, जा मार। अगर प्रो निकला तो जान की चटियां टूट जाएंगी। पिंडी का नो प्लेयर छुप छुप के खेल रहा है, सेफ सेफ खेल रहा है। आजा जान, आगे ड्रॉप भी हो रहा है। आसान किधर हो जा रहा है। तो पहाड़ियों में स्नैपिंग करे। स्नाइपरिंग अभी कोई है ही नहीं। स्नाइपरिंग तेरे पास कौन सी स्नाइपर है? यूएमपी9। हाँ, UMP9 से स्नाइपरिंग करेगा। हाँ। नो प्लेयर। जो आगे रेड जोन भी है, वो जो नो प्लेयर्स दिखाते हैं। बंदे हैं किधर? ये देखो ना कितने बंदे मार रहे हैं। तो हमने क्या गायल किया। अजान किधर है? Enemy! Enemy down! Enemy down! अजान तो बच गया। Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! आप कहाँ गायब हो गए हो? तू इधर आ जाना। बॉट थे, इतने सारे बॉट मार दिए। ये चिल्ला के। एक और बंदा आ रहा है। और ये बंदा है बॉट नहीं। बॉट Enemy ही था। down! अब 160 की गोली मुझे दे दे। इसमें पड़ी है, उठा ले आके। इसमें भी पड़ी है, उठा ले आके। उधर पीछे बंदे भी आ गए। किधर? उधर पीछे। वो गाड़ी खड़ी है। शान साहब ओपन में ना लूट करो आप। अब इतनी गंदी पड़ेगी ना उधर। चल आ जा, उधर चले। नहीं मार जाओगे, पुलिस स्क्वाड है। वो जा रहे। वो गाड़ी में बैठ गए। वो इस गिर्द घूम रहा है। इसको बताते हैं। आजा आजा जान, आजा। मुझे खुद नहीं बदले पत्ते। तू बस साथ आना, देख फिर इनको कैसे मारते हैं। देखिए उधर भी बंदा है, उधर से भी बंदा है। ये जानू भाग गया कि बंदे की तरह है। Enemy! Enemy!
अजान ने मार दिया। खत्म हो गए। ओ मुझे पड़ी क्या गोली पता नहीं कहाँ से मार दिया इसने। ओ ठीक है यार, सब देखो हट ना जान। वो बैठ के कार आसान पड़ेगी एक मुंह पे। अच्छा वो लेटा हुआ है, वो लेटा हुआ नजर आ गया। कैंपस जो कैंपस कैंपर्स बने हुए हैं। चल आगे आजा आजा आजा, अब इसको बताते हैं। जो क्या? कैंपर बना था। वो हाँ? किधर गया? गायब। Enemy down. ये दोनों गायब, ये गायब। फिर गैप। हैकर एको ग्लिच, ग्लिच ग्लिच हो रही है, वो ऊपर से पड़ रही है। बंदे किधर है अंजलि के पीछे पीछे आएगा। और नाव क्या करूं मेरे सारे वश तबाह हो गया नौ बंदे लाइव है बाजा जोन में चलते हैं। गाड़ी लेकर ना नसे हमें कहाँ से पड़ रही थी? मैं बता सकता हूँ किसी के पास सकता वो वो जोन से है। आ रहा है ग्लिच था या हैकर था? ग्लिच था। वो जोन से आ रहा होगा जान कितने किल है? 2 बस। हाँ आप मारने ही नहीं दे रहे थे अजहर का टाइम हो चुका है। जल्दी कर जल्दी कर जल्दी कर, साथ साथ आ जा। ये वही बंदे वो जाएंगे। पीछे लड़ रहे हैं। लड़ने दो अंजल लड़ने दाएंगे फिर बीच में शामिल होंगे ना, अगले मार डालेंगे फिर। हम जोन में चलते हैं ना, इनको जोन में नहीं आने देंगे फिर। सात बंदे लाइव है वो सारे ऊपर ही हैं। मुझे तो लग रहा है एक पूरी स्क्वाड जिंदा है अभी। आने ये जो नॉक हुआ है ना, और ड्रॉप उतर गया यार, बंदा भी इधर ही है। आसान बाहर ना निकली है, घर के अंदर छुप जा। दरवाजा तो बंद वो रहा। जो एक मिनट उसको ओपन पे आने दो। करो ओह शिट। मैंने एक बंदे को देखा है आसान स्मोक की साइड में ना आई। ये गांजे चुने की है, गलती से हो गई ना, वो घर के अंदर करना था। क्या खा रहा है? चला उधर चलते हैं। एक और थर्ड पार्टी। Enemy down.
किल तो लेना अपना। उस घर में जा ये जान गया लूट करने। Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. अजान इधर नीचे आ जा, वो दो बंदे। रोटी तो घर में आ जाओ। हाँ तो धनचटू के साथ रहेगा। जान को देखें। ओपन घूम रहा है ना। फिर वो अगले मारेंगे ना ओपन पे उसको। ही निकलेंगे। एक तो ये यहाँ कहीं है। और जान जहाँ घूम रहा है। खा गया खा गया। और धनजूस को खत्म करो। Enemy. Enemy रोटी भी down. बात करे। अंदर आ, इधर से आ, उधर से आने दे। जल्दी आ। जोन भी स्टार्ट हो रहा है। आगे आगे किट लगाई, मैं भी एक किट लगा लेता हूँ। आगे होके लगाई। जोन स्टार्ट हो गया। इधर ही किधर सांप बना हुआ होगा। किधर गया? इसके पास प्लेयर थी। हैं? जान को फ्लेयर की पड़ी हुई है इस वक्त। और इस वक्त आखिरी बंदा है। ओ जान गया। कहाँ पे है अजान? पता नहीं। ये ठुनु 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 ठुनु। Enemy. Enemy down. विनर विनर चिकन डिनर, विनर विनर चिकन डिनर। लाइट तो मैंने सही मारे हैं ना। और पिंडी के 2 प्लेयर कितने मारे हैं चेक करते हैं। 3 पिंडी 4 पिंडी के 2 प्लेयर ने कितने मारे? अब हाँ जी मैंने तो सही बार बार उस दोनों को नॉक किया। एक को मारा ही नहीं। मारा चिकन डिनर क्यों नहीं मारा? तूने क्यों नहीं किया? क्या मारा चिकन डिनर नहीं माना गया। माना गया वो लगा। और नू प्लेयर की लड़ाई शुरू हो गई कि हमारा चिकन डिनर नहीं माना गया। चेक करो बॉयज, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना इस चैनल मेरे को। साथ भी बनाओ ना। मैंने तो सही मारा। मंजू मेरे साथ भी बनाओ ना। अब आने उनके साथ नहीं बनाना। मंजू मेरी भी 3 आरपी होगी। ओह इतने